This is a sample testing message sent through Cell Broadcasting System by Department of Telecommunication, Government of India. Please ignore this message as no action is required from your end. This message has been sent to test Pan India Emergency Alert System being implemented by National Disaster Management Authority. It aims to enhance public safety and provide timely alerts during emergencies. Timestamp: the 25th of October 2023, 3:23 p.m. 31. इमरजेंसी अलर्ट एक्सट्रीम मतलब कि ये बहुत ही प्रचंड आपदा जब आए तब ऐसे में ये भेजा जाएगा गवर्नमेंट की ओर से। इस पर हमारा कोई कंट्रोल नहीं। अगर हम चाहें तो इस पर कोई सिस्टम नहीं है मोबाइल में कि इसे ऑफ़ कर सकते हैं, और इससे आने से कोई नुकसान भी नहीं है। ठीक, घबराना नहीं है। ये जो बस एक अलर्ट सिस्टम है जो कि इम्प्लीमेंट किया जा रहा है पूरे देश में सरकार की तरफ से, ताकि ऐसा कुछ आपदा आए तो सूचित किया जा सके। इसमें घबराने की कोई बात ही नहीं है। किसी का अगर नहीं आया है तो उसका भी आएगा, और बहुतों का आ चुका है अब तक। ये बस ये एक टेस्टिंग है। जय हिंद, जय भारत।